want to say, guys, I must have done something right to be on this stage today. Honestly, I cannot believe I'm here, or I can't believe that I'm here, but I'm very happy that I'm here. I just want to say one very, very small story which I will never forget in my life, and I want all of you to know it. I've had the privilege to debut under the Yash Chopra banner, even though I could never be directed by him, but he was the cutest, sweetest, friendliest mentor to have. And I remember one day, only my first film had released, Ladies vs. Ricky Bell, had just released, and I was shooting for Ishak Zade. So at 6:30 in the morning, I was on set, and suddenly I get a call on my phone, and it says, Yash Chopra calling. So I got very stressed, so I went in the corner of the set, and I took the phone, and he said, Ha, Paniti, main Yash Chopra bol raha hun. So I said, Haan, Yash ji, mujhe pata hai, aap kaun ho, aap bolo kya hua. So he said ki, kal raat ko, maine aapki pehli picture dekhi. But he said to me something that just made me cry. And he said ki, Pariniti, main tujhe bolna chahata hun ki, thank you ki tune meri picture kari. And I couldn't believe that Yash Chopra, the great, was saying this to me. I was a nobody. And I just realize in that instant that there is nothing bigger than humility. The bigger you become, the more humble you should become, and that is something that I always remember, Yash ji, and I miss you very, very much, and I'm proud to be here to be, you know, a part of this day for you, Asha ma'am, kyunki aapke gaano pe main badi hui hu, aapke sare gaane mujhe by heart aate hain. So I'm so happy and I'm so thankful to everybody who's made it possible for me to be here. Namaskar, good evening. Lots has been said about Asha Tai and Suraj ko roshni dikhane wali baat hai, chota mu badi baat, main kya bolu. She's just a part of me. She was always a part of me, that's what I believe. She was a part of me, a very, very integral and the most beautiful part of me. And I didn't know it then when I was a child, but when I came into the industry and when she started singing for me, that's when I realized ki, oh, this is what it meant. To be a part of somebody so beautiful in every sense of the word, inside and out. Asha Tai, what can I say about you that you already don't know? I don't speak in words. Aap jaante hain ki main alfaz mein zyada bayan nahi kar sakti hoon, lekin aap jaante hain na main aapke liye kya kya mehsoos karti hoon. Lekin kabhi kabhi jisko pyar karte hain na, कभी कभी बोलना जरूरी है, और ये मौका भी है, दस्तूर भी है. अव्वल तो आशा ताई, मैं जिसको प्यार करती हूँ उसे बहुत दूर भागती हूँ, और जिसको मैं बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ उसे तो मैं कोसे मिल दूर भागती हूँ. या तो मैं खुद भागती हूँ या दुनिया मुझे भगा देती है. लेकिन इतना मैं कहना चाहती हूँ कि मैंने मंगेशकर परिवार से बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ. पहले भी कह चुकी हूँ और मैं बार बार कहूंगी कि आशा ताई एंड लता दीदी आर टू एप्पल्स ऑफ माय आईज. मतलब आई डू नॉट सेपरेट देम. फॉर मी आशा ताई इज द सेम एज लता दीदी, लता दीदी इज द सेम एज आशा ताई. दे आर ट्विन्स, अ जॉइंट ट्विन्स. इट्स लाइक दे आर, मैं अर्धांगिनी, मतलब दे आर टू अर्धांगिनीज ऑफ दिस थिंग, दिस स्मॉल थिंग कॉल्ड रेखा. Thank you for being that, Asha Tai. Thank you. माननीय गवर्नर साहब को मैं प्रणाम करती हूं, और रेड्डी साहब को भी प्रणाम करती हूं. बाकी सब मेरे से छोटे बैठे हुए हैं, आप सब जानते ही हैं इनको. इनको मैं आशीर्वाद देती हूं. 1943 में माझा बाल फिल्म के लिए मैंने पहली बार जो गाना गाया था 43 में, उस वक्त मैं 10 साल की थी.
उस वक्त से लेके उस वक्त सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रही थी और अंग्रेजों का जमाना था, वैसे हम अंग्रेजों के जमाने के सिंगर हैं। वो जमाना और था, जमाना कोई भी हो फिर भी हमको लाइफ की स्ट्रगल करनी ही पड़ती है। लाइफ की स्ट्रगल, जीवन की स्ट्रगल, काम की स्ट्रगल। काम मिलता मिलना मुश्किल था, स्ट्रगल कर रहे थे, स्ट्रगल करते करते निकाल दीजिए इसको, हाँ गलती, वो आपको तकलीफ हो रही है। स्ट्रगल करते करते बहुत साल निकल गए, यंग थे बहुत। उस वक्त एक नई फिल्म मेरे पास आई, उसका नाम था नया दौर, बीआर चोपड़ा जी की फिल्म। उसमें हीरोइन के गाने थे, हम लोगों को हीरोइन के गाने तभी मिलते ही नहीं थे, तो हीरोइन के गाने थे। पिक्चर बहुत चली, उसका जब पहला गाना मैंने रिहर्सल करके मैं बाहर जा रही थी, तब बीआर चोपड़ा जी ने, मेरे बड़े भाई साहब ने मेरे को कहा, आशा रुक जाओ। मैं रुक गई और मैं पलट के देखी, मैंने कहा पता नहीं क्या गलती हो गई है, तो देखा मुझे कहा कि मेरे छोटे भाई यश से मिलो। मैं छोटे भाई की तरफ देखा, सफ़ेद पैंट, सफ़ेद शर्ट, सफ़ेद चप्पल, घने बाल, एक घने बाल और सफ़ेद नहीं काले बाल। उस वक्त मैंने उनको पहली बार देखा और उन्होंने कहा ये मेरा छोटा भाई यश है, इसका नाम जैसा है वैसा इसको यश मिलेगा लाइफ में। बड़े भाई साहब ने कहा तो मैंने कहा तथास्तु। उसके बाद रिहर्सल में, रिकॉर्डिंग में, रिकॉर्डिंग थिएटर बहुत दूर होता था और चल के जाना पड़ता था, जब कंसल जो होता है जहाँ रिकॉर्डिंग बजता है वो बहुत दूर था, तो उस वक्त हमको बहुत टाइम मिल जाता था क्योंकि रिकॉर्डिस्ट आके इसको पीछे उसको नीचे जो मतलब हिलाना डुलाना सब करते थे म्यूजिशियन को। लाइव म्यूजिशियन होता, लाइव रिकॉर्डिंग होता था, आज के तरह रिकॉर्डिंग नहीं था कि हेडफोन लगा के गाना गाया, और वो रिकॉर्डिंग लाइव होता था। और सबसे बड़ी बात के दो ट्रैक में होता था, आज के जैसे शॉर्ट ट्रैक नहीं है, चार ट्रैक बहुत बड़े। पहला सिक्स ट्रैक जब आया राजकमल में आया तब हम लोगों ने जस्ट बनाया था कि सिक्स ट्रैक आ गया, तो छः ट्रैक में, चार ट्रैक में, दो ट्रैक में वो रिकॉर्डिंग होता था। उसका रिकॉर्डिंग आज भी आपको अच्छा लगता है?